चेक करवा जैसे इस प्रकार से साउंड आ रहा है। देखो ये साउंड था। गैलरी है, इस गैलरी को बाहर निकाल लेना है और इसके हेड को बाहर निकाल लेना है। और ये दोस्तों मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। आप देख रहे हो राजू बाइक मैकेनिक YouTube चैनल पर। तो दोस्तों मेरे पास गैरेज में आई है होंडा एक्टिवा बाइक है। तो इसमें रीज़न क्या है, आपको पहले इसका साउंड और इसका जो प्रॉब्लम है वो आपको चेक करवा देता हूँ। तो स्कूटी करते स्टार्ट। प्रोसेस में देखो वाइट स्मोक दे रही है। बहुत ज़्यादा वाइट स्मोक है। तो इसमें थोड़ा बहुत साउंड भी है, वो आपको चेक करवा देता हूँ। ये साउंड आ रहा है। तो दोस्तों ये साउंड आप कमेंट सेक्शन में बताना कौन सा पार्ट का साउंड आ रहा है। तो ये इसको प्रॉब्लम वाइट स्मोक और इसका जो साउंड आ रहा है इसको प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए तो इसके इंजन को बाहर निकालना पड़ेगा। तो मैं इसको इंजन एक बार बाहर निकाल लेता हूँ, देखता हूँ इंजन करने पड़ेगा। तो इसको इंजन को मैं बाहर निकाल लेता हूँ एक बार, फिर आपको दिखा दूँ क्या इसमें दिक्कत है। इंजन को बाहर निकाल लिया स्कूटी से। तो अब इसका हेड सिलेंडर को ओपन करेंगे। तो हेड सिलेंडर को ओपन करने के पहले यहाँ पर 10 नंबर का बोल्ट को ओपन करना है। उसके बाद में टाइमिंग की जो 8 नंबर बोल्ट को खोलना है। उसके बाद यहाँ पर 12 नंबर बोल्ट, उस बोल्ट को खोलना है। यहाँ पर 10 नंबर का बोल्ट, उस बोल्ट को खोलना है। उसके बाद ये टाइमिंग टेंशन पर यहाँ पर 10 नंबर का बोल्ट लगाओ, उसको खोल लेना है। जो टाइमिंग गैलरी है इस गैलरी को बाहर निकाल लेना है और इसके हेड को बाहर निकाल लेना है। और ये सिलेंडर किट है, सिलेंडर किट को बाहर निकाल लेना है। अभी इसका पिस्टन वो बाहर निकालेंगे और इसके हेड और वाल है, वाल भी इसके खोलेंगे। और ये इसकी सिलेंडर किट है। तो पहले मैं इसका पिस्टन निकाल लेता हूँ, देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। ये मैंने पिस्टन बाहर निकाल लिया इसका। तो यहाँ से देखो ये सीज हो गया। तो ये कम बिना ऑयल चलने के बाद ये सीज हुआ है। तो ये साउंड था, पिस्टन का भी साउंड था, क्रैंक में प्ले बहुत ज़्यादा है। तो ये भी इसका भी साउंड आ रहा था, इसका कम था। तो ज़्यादातर था साउंड तो इसका पिस्टन का था। तो ये सीज होने के कारण ये साउंड आ रहा था। तो अभी इसका जो इंजन है हाफ इंजन नहीं होगा, इसका पूरा इंजन करना पड़ेगा। तो क्रैंक का भी काम साथ में होगा। तो इसको ये प्रॉब्लम पूरा सॉल्व करने के लिए इसका इंजन पूरा काम करें। तो इसको इंजन को ओपन कर लेते हैं एक बार, फिर आपको दिखाएंगे इसमें क्रैंक में क्या साउंड है। मैंने पूरा इंजन ओपन कर लिया है, हेड क्रैंक भी इसकी बाहर निकाल लिए और हेड सिलेंडर पिस्टन सब भी ये भी मैंने ओपन कर लिए। तो इसमें जैसे पहले आपको बताऊँ जो वाइट स्मोक आ रहा था उसका रीज़न क्या है। तो ये इसका पिस्टन है, इसमें पिस्टन निकला है 75 नंबर। अब तीन बार बोर हो चुकी है बाइक 3 साल के अंदर। तो इसमें ये यहाँ से पिस्टन भी सीज हो गया। तो इसका पिस्टन का भी साउंड आ रहा था। और इसके जो टॉप वन रिंग है, इसका गैप है, उस गैप पे आपको चेक करवा देता हूँ। पहले टॉप टू रिंग को लगाएंगे यहाँ पर। तो इसको थोड़ा सा अंदर की साइड प्रेस करना है। तो मैंने ये अंदर की साइड में प्रेस कर दिए। देखो आपको दिख रहा है गैप रिंग का, ये गैप बहुत ज़्यादा है। इसका भी अंदर इतना गैप नहीं होना चाहिए, थोड़ा बहुत हल्का सा गैप होना चाहिए। तो टॉप 2 रिंग मैंने चेक करवा दिया। अभी इसमें दूसरा रिंग है टॉप 1, इस रिंग को लगाएंगे और इस रिंग को भी थोड़ा सा प्रेस करना नीचे की साइड में। और इसमें भी देखो इसमें बहुत ज़्यादा गैप है, उससे भी ज़्यादा है, इतने गैप नहीं होना चाहिए।
और इसलिए ये वाइट स्मोक मार रही थी, तो ऑयल खा रही बहुत ज़्यादा। ये बाइक पिस्टन क्या सूखा चलने बिना ऑयल चलने के बाद ये पिस्टन सीज हो गया। तो दूसरी बात इसके हेड की है, हेड के जो वाल है दोनों वाल सही है, कोई दिक्कत नहीं है वाल में। तो इसकी जो मेन प्रॉब्लम थी वाइट स्मोक की, तो ये वाल गाइड है बड़े वाल की, ये गाइड यहाँ से टूट चुकी है, देखो यहाँ पर ऊपर से बिल्कुल टूट चुकी है। गाइड टूटने के बाद वाल सीला वो भी खराब हो गई थी, और इधर की वाल गाइड सही है। तो इसका मैं अभी इसी गाइड दोनों नए लगूंगा, और वाल है इसको वो भी चेंज करूँगा। तो उस जो साउंड आ रहा था टिक टिक का इंजन के अंदर, तो ये क्रैंक का साउंड था, तो ऐसे साउंड था, वो आपको चेक करवा जैसे इस प्रकार से साउंड आ रहे थे, देखो ये साउंड था। तो इसका क्रैंक की रोड पूरा सेट नया डलवाएंगे, वो पिन और ये, और इसके दोनों बेरिंग भी चेंज करवाएंगे। उसको मैं खराब वाले के पास लेके जाऊंगा अभी। और सिलेंडर इसका सिलेंडर किट देखते हैं कौन से नए लगाएंगे या इसको बोर कराएंगे। तो इसमें 75 नंबर पिस्टन लिखा है। तो बाद की बात देखेंगे, नई सिलेंडर किट के MRP इसको 3403 लमसम है। तो दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। इस वीडियो में इतने ही है।